फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं बाइक में जो अगले वाला व्हील होता है उसमें जो डिस्क लगा होता है उससे छर छर की आवाज़ क्यों आती है। ये छर छर की आवाज़ आती है, ये कोई मैन्युफैक्चर डिफ़ॉल्ट नहीं है। ये डिस्क पैड ख़त्म हो जाते हैं, 5,000 तक चलते हैं, कभी 10,000 तक चलते हैं। एक बंदा तो मेरे को ऐसा मिला था जो बोल रहा था मेरे तो 500 पर ये डिस्क पैड ख़त्म हो गई। अब ये कंपनी गलती करती है या फिर और कोई इश्यू है, ये पता नहीं है। ये देखो ऐसी कुछ आवाज़ आती है, ऐसी छर छर की आवाज़ आती है। अभी मैंने ये डिस्क पैड दूसरे करवा लिए हैं। ये देखो कितने, अभी ये देखो कितने दिख रहे हैं, कितना बीच में गैप आ रहा है। ये मेरे को पूरी कॉस्ट लगी थी 420 रुपये। ये है पूरी कहानी की डिस्क से छर छर की आवाज़ क्यों आती है। और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले हुए, एक लाइक तो बनता है।